Hey guys, here is Amak Shasoni and welcome to Vela Gaming Podcast. और आज की इस podcast में we have the guest who is the creator of In My Shadow Game. और आज की इस podcast में हम उनके साथ काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में बात करने जा रहे हैं जो कि related है with game design, A/B testing, आपको आपके game को कैसे test करना चाहिए and क्या चीज़ें हैं जिनके ऊपर आपको focus करना चाहिए while making the game. And I hope this video will be helpful for all the future game designers, जो लोग भी game बना रहे हैं उन्हें ये podcast पूरी एंड तक जरूर देखना चाहिए ताकि आपको काफी सारी चीजें सीखने को मिलेगी फ्रॉम द गाय हु इज द क्रिएटर ऑफ इन माय शैडो. और उनका गेम जल्द ही मोबाइल में भी लॉन्च होने वाला है तो उन्होंने उसके बारे में भी काफी कुछ चीजें शेयर की है. सो ये पॉडकास्ट पूरी एंड तक जरूर देखिएगा एंड आई होप ये पॉडकास्ट आपको जरूर अच्छी लगेगी. और मोर ऐसी पॉडकास्ट देखने के लिए अबाउट गेम डिजाइन एंड गेमिंग की जैसी चीजों देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा. सो गाइस लेट्स गेट इनसाइड एंड लेट्स स्टार्ट द पॉडकास्ट. Okay, so first of all, I have some of the questions. In the starting, you can start by introducing yourself. Okay, so yeah, my name is Nakul, and I am the founder and the developer of this company called Playway. In My Shadow is our first commercial indie project, which you might have seen. It's a puzzle platformer in this world of shadows, where you play with the objects so that you can use their shadows to create shapes and solve all these unique kinds of puzzles. And it's now released on Steam, on PC, and right now we are working on its mobile port. So mobile hai next target, uske baad consoles bhi hai. So we have some plan for it at the moment. Okay. So what are like your plans? Like how did you started with gaming as your career? Okay. So, actually gaming, I was always in gaming since my beginning of my career. In fact, in 2014, since 2013 actually, I've been working, making games, and then from 2014 I started working as a game developer. So around 6 years ka experience hai, and in 2019 actually I made this game. And 2018 I got this prototype of In My Shadow, which was called In The Shadows at that time. And in 2019, I left my job to start Playway and start working full time on this thing. Okay, so you started it as a, like as a commercial product or as a, like a something for a casual game design purpose? In the beginning, it was just a prototype, right? Okay. And I had participated in this competition called IGDC. IGDC is an event, so काफी लोगों को पता होगा उसके बारे में. And उसमें कॉम्पिटिशन होता है एंड इन वन ऑफ द कैटेगरीज वॉज बेस्ट अपकमिंग गेम. सो आई पार्टिसिपेटेड इन दैट कैटेगरी विद दिस प्रोटोटाइप ऑफ इन द शैडोज एंड लाइक आई वॉन लाइक इट वॉज वेरी वेरी गुड सरप्राइज दैट आई वॉन द अवार्ड. एंड आफ्टर दैट लाइक आई स्टार्टेड टेकिंग इट सीरियसली. उससे पहले इट वॉज जस्ट अ हॉबी प्रोजेक्ट. ओके, सो हाउ लॉन्ग डज इट टेक यू टू लाइक क्रिएट दिस होल गेम? The entire thing, like from start to end, is more than 2 years. But in that duration of 2 years, quite a lot of changes have happened. So initially, in 2018, it was just a prototype, just a concept. Then it was turned into a prototype. Then it was turned into a more refined prototype in 2019. And then it was almost entirely scrapped off and then started like right from the ground up. As a new game, completely new game, which was called In My Shadow later. So okay. Kind of it has had its phases, but overall it's been at least 2.5 or 2 years, something like that. Okay, so it like took 2 years to create that. Yeah, easily. But that 2 years that consists of a lot of things. It just does not consist of development. It also includes the marketing and all the platform related thing that you have to do on social media, on Steam. And all the company related things. So it's a long process. It's just not just developing the game. It has a lot of elements to it. Okay. So like, what about your company Playway? Like abhi tak aapne like kaun se games bana chuke hain? Is there how many games that you have created till now? Okay. So isse pehle to I have made this game called Zigzag Fidget. Okay. A kind of unique game.
दैट वॉज द फर्स्ट गेम फॉर प्ले बे एक्चुअली, बट वो काफ़ी ऐसे हॉबी टाइप का था, जस्ट फॉर लर्निंग पर्पजेज, सो दैट वी अंडरस्टैंड द प्रोसेस ऑफ गेम डेवलपमेंट एंड रिलीजिंग इट. और उससे पहले भी लाइक माई फर्स्ट प्रोजेक्ट वॉज सिंगुलैरिटी, एंड उसको मैंने डार्क सिंगुलैरिटी में कन्वर्ट करा था इन यूनिटी. तो इससे पहले बेसिकली दो गेम्स हैं, और वो दोनों के दोनों वर नॉट कमर्शियल गेम्स, दे वर जस्ट लाइक हॉबीज गेम्स और लर्निंग गेम्स. But I'm quite proud of them because like they turned out to be really good looking and everything. But I never kind of had the idea of promoting it or marketing it or anything. It was just like to test my own skills. Okay, then after that you started on In My Shadow. So like even in the Shadow I did not have any plans. It was just an idea that I had. और वो अच्छा लगता था idea, काफी cool concept लगता था. एंड उस आइडिया के प्रोटोटाइप से जब अवार्ड मिला, फिर थोड़ा सा और मैंने प्ले अराउंड करा उसके साथ, तब रियलाइज़ हुआ कि हाँ यार इसको अच्छा एक कैन बी कन्वर्टेड इनटू अ गुड नीट आइडिया दैट कैन बी कन्वर्टेड इनटू अ फुल गेम. तब जाके आई रियलाइज़ दैट ओके दिस इज़ टाइम टू स्टार्ट टेकिंग प्ले बे सीरियसली एंड लाइक गिव एन आइडेंटिटी टू प्ले बे, नॉट जस्ट रिलीजिंग लेबल बट एक्चुअली अ कंपनी. 2019 में रजिस्टर करी थी प्ले बे मैंने एज अ कंपनी, एंड since then like it's been full time work on Playbay. okay so what was your like previous experience with have you done any jobs in other companies or something? Yeah, a lot of jobs, like I said, it's been around 6 years. I had around 6 years of experience working in the industry before actually leaving my job. So I've been working as a developer throughout, and I've worked on a lot of kind of projects like casual games, in-house product games, multiplayer games, and live event games, card games, everything. So like I had some decent experience of game development. Okay. Not a very great experience, like not a very expert experience, but just enough to complete a game. That's how I would say it. Okay. So like what was your thought process behind making the game? The concept was like it was just a unique concept that I want. My idea of making games was always to make unique concepts, like innovative concepts that are actually innovative in terms of gameplay, not just in terms of theme or narrative or anything. So idea to aise aaya tha ki like I've always been a fan of Limbo and Little Nightmares. So ek platformer game hi banana tha acha sa dark ambient theme ka. And shadows का concept बड़ा interesting लगा था. एक बार ऐसी I was on a terrace with my friends and shadows से काफ़ी अच्छे optical illusions बन सकते हैं, like we all know. तो वो concept बहुत interesting लगा था, and I thought let's just try to make a platformer out of it. And it did take some time to create a concept out of like a playable concept out of this just idea. But once you had something that you could see that okay this runs well, then you realize that this is a idea that you should work on. To start beginning, bilkul pure beginning aisi thi, just a hobby project, just a random part-time project jo main aise ghar pe karta tha ya fir office mein free time pe karta tha. Okay, so that's great. So how many people worked on this game, like who is the game designer, artist and other people? So Playbay is just me. I am okay. The only person in Playbay. बट ऑब्वियसली मैंने फ्रीलांसर्स के साथ काम करा, काफ़ी सारे फ्रीलांसर्स. सो 3D आर्टिस्ट एक थे, दो थे, और दो साउंड आर्टिस्ट थे, सारे फ्रीलांसर्स. एंड UI आर्टिस्ट थे, एक प्रोग्रामर हायर करा था, एक टेम्परेली, मतलब प्रोग्रामर आते जाते रहते थे छोटे छोटे काम के लिए. एंड 2D आर्टिस्ट दो थे, एक कैरेक्टर के लिए, एक एनिमेशन के लिए. तो बेसिकली टास्क डिवाइड कर रखे थे बहुत सारे, बट अगर आप ओवरऑल देखो तो इट वॉज अ वर्क ऑफ 5 to 6 पीपल एट मैक्स, नॉट मोर देन दैट. ओके, 5 to 6 पीपल लाइक क्रिएटेड दिस वन गेम. हां, सो आई वाज रिस्पांसिबल फॉर द प्रोग्रामिंग, द कॉन्सेप्चुलाइजेशन, द डिजाइन एंड प्रोडक्शन ऑफ द गेम. और 3D आर्ट किसी और ने करा, 2D आर्ट, 2D कैरेक्टर किसी और ने करे, म्यूजिक किसी और ने करी, साउंड इफेक्ट्स किसी और ने करे, UI आर्ट किसी और ने करा. तो जो प्योर आर्ट एंड साउंड वाला पार्ट है दैट वाज बीइंग डेलीगेटेड टू फ्रीलांस. ओके, सो व्हाट अबाउट द इन माय शैडो मोबाइल गेम, लाइक इज देयर एनीथिंग विल बी न्यू फीचर और समथिंग डिफरेंट देन द पीसी वर्जन?
Yeah, there actually will be a couple of major updates in the mobile, and in fact, one of those, like both of those updates, will also come on PC. So one of those updates is a DLC to the PC version, which will be more of a gameplay content addition, one more additional mechanic with new objects. So like if you have seen the game, it's basically objects and shadows, right? So जो अपडेट होगा उसमें देर विल बी अ टोटली न्यू टाइप ऑफ ऑब्जेक्ट दैट हैज अ टोटली न्यू बिहेवियर एंड वो मोबाइल वर्जन में एम्बेडेड होगा एंड उसके साथ साथ देर विल बी इम्प्रूवमेंट्स इन टर्म्स ऑफ एवरी इम्प्रूवमेंट्स इन द यूआई डिजाइन इन द ऑप्टिमाइजेशन बट मोर इम्पोर्टेंटली नैरेटिव डिफाइन होगा नैरेटिव का जो विजुअल प्रेजेंटेशन है दैट विल बी वेरी रिफाइंड सो आई ट्राई टू पोस्ट ऑल दिस स्मॉल अपडेट्स ऑन सोशल मीडिया So I think you people might have seen the new narrative enhancement on Instagram. But अभी वो काफी raw है, काफी work kind of work in progress है, and it'll take some time. It'll take some because there's a lot of optimizations that are being done for mobile, especially for iOS. Okay, like is there any like specialty for iOS or something? Like iOS will have defense or the Android will be like both of them will be same or is there any No, difference in no, iOS? no. Both of them will be same. It's just that iOS has more like better UX, kind of more UX requirements. Same with actually Android as well. But our priority is iOS, and we'll release Android just soon after the iOS release. So what are your views on the like this rise of Indian gaming industry? Like this is a very refreshing thing. I think Raji kind of started that trend that people now believe that Indian games can be successful in the international market. And obviously there are also other games like Streetlamp games have done it and Zigma games have done it earlier. So the trend is really improving. More and more developers are starting to think about making games and more importantly and kind of thankfully more and more developers are trying to make good finished complete like good quality good scoped games and not just hyper casual quick hyper casual games so I would be very happy to see more and more people creating teams and dedicating more effort onto games and coming up with something like Raji or In My Shadow or all these kind of complete games and I would love to help if anyone wants to ask anyone wants any advice if they are serious about it I would love to help any developer who's stuck. Okay, so we also have some questions like Yes, sir. what should be like the goal of game design? Like mostly क्या होता है कि like people go ahead and they create the whole game, you know, the game design stuff, but they got stuck it. They make the whole scene, they make the whole gameplay, but they don't get the fun part. आई थिंक एक और बहुत इम्पोर्टेंट फैक्टर है इन गेम लाइक द गेम डिज़ाइन थिंग एंड द मोस्ट इम्पोर्टेंट फैक्टर इन गेम डिज़ाइन इज द यूज़र तो आई थिंक उसमें मैं भी थोड़ा गिल्टी रहा हूँ दैट यू शुड हैव अ लॉट ऑफ प्ले टेस्टिंग अ लॉट ऑफ प्ले टेस्टिंग अ लॉट ऑफ ऑनेस्ट प्ले टेस्टिंग एंड ऑब्वियसली दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि लीव योर ईगो असाइड लाइक यू शुड नॉट कंसिडर योर गेम एज अ गुड गेम तुम्हें हमेशा अपने गेम को उस नज़रिए से देखना चाहिए कि इट कैन बी इम्प्रूव्ड इट हैज स्टिल हैज़ अ लॉट ऑफ इम्प्रूवमेंट्स अनटिल एंड अनलेस यू डोंट हैव दैट अप्रोच तुम्हें फिर मतलब तुम फीडबैक लोगे नहीं तुम लोगों से क्योंकि बहुत ऑनेस्ट फीडबैक आते हैं लोगों से लोग बोलते हैं यार बोरिंग है या फिर मतलब मुझे वो एक्साइटमेंट नहीं आ रही तो कभी कभी जो प्लेयर्स होते हैं वो इतना अच्छे से बता नहीं पाते बट इट्स अप टू योर अंडरस्टैंडिंग जो गेम डिजाइनर है उसको वो चीज़ सोचनी चाहिए एंड प्ले टेस्टिंग करते रहना चाहिए लाइक विद एवरी मेजर एडिशन इन द गेम मेजर इंप्रूवमेंट इन द गेम प्ले टेस्टिंग करो फीडबैक लो एनालाइज करो एंड थिंक अबाउट इट कि यार मतलब हम किस तरह से इम्प्रूव कर सकते हैं एंड लेट द यूजर्स डिसाइड कि तुम्हारा गेम अच्छा है या बुरा है मतलब तुम पहले से डिसाइड करके मत रखो कि तुम्हारा गेम अच्छा है बहुत अच्छा है या फिर बहुत खराब है और फीडबैक से काफ़ी तुम्हें फर्क पड़ेगा सो गिव वैल्यू टू दैट प्रोसेस मैंने भी इतनी वैल्यू नहीं दी मैंने भी फीडबैक काफ़ी लेट स्टार्ट करा था ऑल द मैं फीडबैक को काफ़ी इंप्लीमेंट करता था बट आई वुड हैव प्रेफर्ड कि मैं प्ले टेस्टिंग थ्रू आउट करते रहता एंड वो चीज़ काफ़ी हेल्प होती है अगर ये अभी जो लॉकडाउन है और सब कुछ है नहीं होता तो बिकॉज इवेंट्स पे जाना फीडबैक लेना और कॉम्पिटिशन्स में पार्ट लेना शोकेसेस में पार्ट लेना उसमें यू कैन रियली सी कि लोग कितना इंटरेस्ट ले रहे हैं कितना एक्साइटिंग लग रहा है
और इस प्रोसेस का एक और चीज है कि मैनी पीपल डोंट गिव बैड फीडबैक. यू हैव टू मतलब कई लोग ये नहीं बोलेंगे कि यार एक अच्छा गेम नहीं है, ये बोरिंग है, बेकार है, ऐसे बोलेंगे नहीं. वो बस कुछ नहीं बोलेंगे, वो बस खेलेंगे और बोलेंगे हाँ इट वॉज गुड, वो कुछ नहीं बोलेंगे. सो एज अ डिजाइनर यू हैव टू अंडरस्टैंड कि अगर प्लेयर ज्यादा इंटरेस्ट नहीं दिखा रहे हैं, मतलब इट्स नॉट लाइक कि दे लाइक इट, इट्स इट इट मीन्स दे डिड नॉट लाइक इट, एंड ऑब्वियसली पीपल डोंट वॉन्ट टू बी रूड, इसलिए लोग बताते नहीं है. तो वो एक ओपन माइंडेड थिंकिंग एक गेम डिजाइनर की होना बहुत इंपॉर्टेंट है. ओके, दैट्स रियली ग्रेट जो आपने अभी बताया, एक्चुअली हेल्प अ लॉट. मैंने भी अभी लर्न करा है पूरे प्रोसेस में, जो 2 साल का प्रोसेस था उसी में मैंने काफी छोटे छोटे ऐसे नुआंसेस देखे हैं अबाउट द एंटायर प्रोसेस. एंड एंटायर प्रोसेस इज वेरी डिफरेंट फ्रॉम जो हम सोचते हैं ना, कि हम बहुत सारा काम करना है, बहुत सारे फीचर्स बनाने हैं, उसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें होती है गेम रिलीज करने में, गेम बनाने में. तो वो सब कुछ अगर तुम्हारे माइंड में होगा पहले, तो यू कैन डू अ बेटर जॉब एट इट. That's great. So, what are your views for as a student? What do you think? Like, where a student should start learning game design? मतलब कहाँ से उसे स्टार्ट करना चाहिए एज अ लर्निंग गेम डिजाइन? यस, लाइक यू ऑब्वियसली नो स्कूल्स का है काफ़ी सारे इसमें, बट ऑब्वियसली अगर तुम स्कूल में जा सकते हो, एक अच्छे स्कूल में जा सकते हो, यू हैव दैट टाइम एंड दैट मनी, गो फॉर इट, है ना. एंड बट सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है पैशन, कि तुम मतलब तुम स्कूल में भी जाओ या फिर स्कूल में ना भी जाओ, अगर तुम्हारे पास वो पैशन है और वो कमिटमेंट है, देन यू कैन लाइक इन्वेस्ट टाइम. तुम जितना टाइम स्पेंड करोगे तुम उतना लर्न करोगे. टाइम एक ही चीज़ पे स्पेंड नहीं करना, ज़्यादा प्रोजेक्ट्स करो, ज़्यादा लोगों के साथ प्रोजेक्ट्स करो, अपने से बेटर लोगों के साथ काम करो, एंड लाइक छोटा कॉन्ट्रीब्यूशन करो, फिर धीरे धीरे कॉन्ट्रीब्यूशन बड़ा करते रहो अपना. उससे योर सेंस विल इम्प्रूव एंड योर नॉलेज विल इम्प्रूव, योर एक्सपीरियंस विल इम्प्रूव. तो वो सेम चीज़ स्कूल में भी हो सकती है, कि स्कूल में भी अगर तुम ज्वाइन कर रहे हो तो अगर तुम टाइम एंड एफर्ट डाल रहे हो, पढ़ाई जो भी तुम पढ़ रहे हो उसको तुम अप्लाई कर रहे हो चीज़ों पे, एंड यू आर मेकिंग प्रोजेक्ट्स, देन यू विल लर्न. अदरवाइज यू वॉन्ट रियली लर्न अ लॉट, बिकॉज ये थ्योरी से ज़्यादा प्रैक्टिकल चीज़ें हैं. ऑब्वियसली थ्योरी इज इंपॉर्टेंट, बट अगर तुम उसको अप्लाई नहीं करोगे प्रैक्टिकल पे तो वो मुश्किल है. बस स्कूल के बिना वो थोड़ा मुश्किल होता है करना, बिकॉज यू हैव टू फाइंड पीपल, यू हैव टू फाइंड टीममेट्स, यू हैव टू फाइंड प्रोजेक्ट्स. वो मुश्किल होता है बट इट्स नॉट इम्पॉसिबल. तो लाइक बेसिकली द क्रक्स इज दैट गेट रेडी टू वर्क इन समथिंग, डोंट जस्ट कीप स्टडिंग, कीप रीडिंग. काम करो, काम करते रहो, फ्री में करो या फिर जॉब करो या फिर इंटर्नशिप करो या फिर जस्ट किसी प्रोजेक्ट में इन्वॉल्व हो जाओ, दैट विल मेक यू लर्न अ लॉट. And also, we also have one more question about what do you think about the esports, the rise of esports in India? टू बी ऑनेस्ट आई एम नॉट रियली वेरी फेमिलियर विद इट. मुझे पता है कि हाँ वैलोरेंट, CS:GO अच्छा चल रहा है काफ़ी, है ना, ई स्पोर्ट्स चल रहा है, एंड प्लस लॉकडाउन है एंड एवरीथिंग, तो इसमें तो गेमिंग पे बहुत एम्फेसिस है, तो राइज तो आ रहा है, डेफिनेटली राइज आ रहा है, एंड इट्स गुड थिंग, इट्स अ गुड चेंज टू सी दैट पीपल आर कंसिडरिंग दैट दिस एज अ सोर्स ऑफ इनकम. एंड आई थिंक इट विल ग्रो. इंडिया की सबसे अच्छी चीज़, लाइक अच्छी एंड बुरी दोनों एक ही चीज़ है, कि पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, तो सिंस पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा है तो चांसेस भी ज़्यादा, चांसेस कम होंगे बट वैसे ज़्यादा होंगे, बिकॉज तुम्हारे पास काफ़ी टैलेंट होगा इन टर्म्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. तो सूनर और लेटर अगर कोई अच्छी ऑर्गेनाइजेशन इंडिया में इन्वेस्ट करे, तब ई स्पोर्ट्स का काफ़ी अच्छा ट्रेंड हो सकता है. मतलब एज एन विजन एंड गाइडेंस चाहिए इंडियन गेमर्स को और गेमिंग इंडस्ट्री को. वी नीड लीडर्स हु आर रेडी टू इन्वेस्ट देयर काइंड ऑफ एक्सपीरियंस इन आर इंडस्ट्री. Like, there should be leaders. Okay, that's another thing. And also, what type of new games that you will like to see in our industry? डेफिनेटली यूनिक यूनिक, मतलब मेरा खुद का पर्सनल वो प्रेफरेंस है टू हैव सम इनोवेटिव गेम्स, नॉट जस्ट गेम्स विद इंडियन माइथोलॉजी और नॉट जस्ट गेम्स विद, क्योंकि जैसे जब से राजी हुआ है तब से काफ़ी गेम डेवलपर्स आर जस्ट ट्राइंग टू मेक द सेम ओल्ड गेम्स विद इंडियन माइथोलॉजी सेटिंग. उसमें कुछ यूनिक ट्विस्ट डाले गेम प्ले में और समथिंग दैट काइंड ऑफ चैलेंजेस द एग्जिस्टिंग जो इंडिया का सिनेरियो है अबाउट द टाइप ऑफ गेम्स दैट इंडिया हैज़ बीन मेकिंग. एंड मोस्टली आई वुड जस्ट लाइक टू सी बिगर स्कोप गेम्स फ्रॉम इंडिया, लाइक गेम्स लाइक राजी जिसका स्कोप काफ़ी बड़ा था. ऐसे स्कोप वाले गेम्स आई वुड रियली लव टू सी, जिसमें पीपल
पीपल स्पेंड सम टाइम एंड एफर्ट ऑन इट, वो थोड़ा कम देखने को मिलता है. इंडिया में लोग थोड़ा रिस्क कम लेते हैं, एंड डेफिनेटली गेम्स बनाना बहुत रिस्की चीज़ है. इट्स नॉट अ नॉट अ वेरी सेफ थिंग टू डू. Since you also talked about Raji, so you can also explain us about what do you basically think about Raji for in terms of game design and all stuff. I think it's a beautiful game. मैंने I think second या third week में खेल लिया था वो game, and I always used to look at the videos of people playing the game, and I realized कि उन्होंने कितने सुंदर तरह से वो इंडिया का जो सीनरी है वो दिखाई है, and बहुत neat है. like Raji is a complete game. It's not just a Hindu mythology game, but it has a lot of features, lot of good, like perfect indie game features that should be there in the design of a game. Sirf अच्छे art से काम नहीं चलता, सिर्फ अच्छे gameplay से भी काम नहीं चलता. चल सकता है, but if you have a good combination of it, तो वो अच्छा होता है. तो I think Raji के design में वो बहुत अच्छा है कि they have not just included India as a theme, बट उन्होंने हर चीज़ को बहुत ही सेंसिबली डिज़ाइन में डाला है. लाइक इंडिया डज नॉट जस्ट लुक लाइक अ स्किन. तुम्हारे जो एलिमेंट्स है, जो एनिमीज है, एनिमेशंस है, एंड एनवायरनमेंट तो ऑब्वियसली है ही, बट जिस तरह से वो सब कुछ काइंड ऑफ इंटीग्रेट और ब्लेंड होते हैं, दैट लुक्स लाइक अ हार्मनी, विच इज़ आई थिंक द स्ट्रॉन्गेस्ट पॉइंट ऑफ Raji, दैट इट रिप्रेजेंटेड द इंडियन कल्चर एज अ कम्प्लीट पैकेज एंड नॉट जस्ट एज अ थीम. Okay, that's great. That's actually good to hear, and I was also so happy to know that there is some games there. People are making games in India. We also covered a team of little kid. I can say like 16, 17 year old boys are making games. So there are a lot of people in India nowadays started making games as a kid, as a teenage. So yeah. What do you like to say something about them to them, to like give them a kind of a direction or something? हाँ, मेरी बात होती है कभी कभी ऐसे किड से. प्रॉब्लम ये है बस कि उनको बोलो तो वो मतलब ऑब्वियसली उनकी एज ही ऐसी है, दे आर वेरी एम्बिशियस एंड वो नहीं समझ सकते इतना इंस्टेंटली. लाइक इफ़ यू टेल देम कि यार तुम GTA मत बनाओ, तुम Raji मत बनाओ, अभी वो बहुत बहुत बड़े बड़ी चीज़ें हैं वो, तुम ऐसे ओपन वर्ल्ड गेम या फिर फर्स्ट पर्सन शूटर्स मत बनाओ, छोटे स्कोप के ट्राई करो. दे वोंट प्रोबेबली लिसन टू अस, बट इफ दे वुड लाइक टू लिसन, देन आई थिंक द थिंग इज दैट जस्ट फोकस ऑन द गेम प्ले एंड छोटा गेम बनाओ, अच्छा गेम बनाओ. डोंट थिंक अबाउट फेम एंड मनी, लाइक गेटिंग द सेम फेम एज Raji. लाइक आई सी अ लॉट ऑफ ऐसे टीनेजर्स वाले गेम्स देखता हूँ जिसमें ट्रेलर्स बनाते हैं वो, और ट्रेलर्स में इतनी ज़्यादा सिनेमैटिक्स डाल देते हैं और गेम प्ले वो फिर भी बहुत ही एवरेज सा गेम प्ले होता है, एंड वो बहुत सारे लोगोज डाल देते हैं, बहुत सारे स्पेशल इफेक्ट्स डाल देते हैं ट्रेलर पे. लाइक दैट टेल्स अबाउट व्हाट दे आर थिंकिंग. दे एक्चुअली वांट दैट ग्रैंड फीलिंग. तो एंड आई थिंक दैट्स नेचुरल. अगर हम भी होते शायद से उस एज में, मैं भी शायद से यही करता. वो मुश्किल है अगर कोई गाइडेंस उनको मिल जाए कि वो गेम को फन तरह से बनाएं, और जितना वो बना सकते हैं उतना ही बनाएं, ज़्यादा अटेम्प्ट ना करें. That will be better. I hope they listen. It's very hard to make them understand. Okay, that's because of their age. And एक और चीज़ है ना, इंडिया में YouTube community काफ़ी काफ़ी popular है. तो तुम देखते हो like YouTube में people are talking all the time talking about making new games, कि मैं एक game बनाऊँगा. तो it's more of a like a trend that हाँ यार game बनाते हैं अच्छा सा. Then, like they want to make a big game, they don't think about making a good game. वो एक kind of एक subtle सा difference है जो अगर वो थोड़ा समझ जाए तो अच्छा कर सकते हैं. तो ऐसे नहीं है, काफ़ी लोग समझते भी है, काफ़ी लोग धीरे धीरे game बनाते हैं, और काफ़ी लोग सिर्फ अच्छे से practice करते रहते हैं before they can start making a game. So I just hope more and more like teenagers do that and don't just rush for YouTube success or all these things. Okay, so also once again, you also talked about the game design process. So according to you, what should be like the ideal game design process for making a proper game? Obviously, there is no ideal game design process. Like that's obvious. Every game has a different process, like, and from in terms of how we should start a game. I think सबसे important है जल्दी से जल्दी एक प्रोटोटाइप बनाओ.
बहुत बहुत बेसिक प्रोटोटाइप एंड विद नो एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम इट. ये मत सोचो कि मैं प्रोटोटाइप बना रहा हूँ, दिस दिस विल बी लव्ड बाय एवरीवन एंड ये बहुत अमेजिंग है. तुम बस अपना जो कॉन्सेप्ट है उसको रियलाइज करने की कोशिश करो कि वो कैसे प्लेएबल कॉन्सेप्ट बन सकता है. वंस यू हैव अ प्रोटोटाइप, मेक पीपल प्ले इट एंड फीडबैक लो लोगों से. अगर तुम्हें दिख रहा है प्रॉमिस, अगर तुम्हें प्रॉमिस दिख रहा है कि जो गेम है वो इट्स काइंड ऑफ इट कैन बी इम्प्रूव्ड एंड इट कैन बी मेड इन टू अ फन कॉन्सेप्ट, देन स्टार्ट प्लानिंग अबाउट इट. बाय प्लानिंग आई मीन ऑब्वियसली प्री प्रोडक्शन, कि ऑब्वियसली बाय प्लानिंग एक्चुअली आई मीन फर्स्ट यू डिसाइड कि तुम्हें करना है नहीं करना है, कि तुम्हें इतना गेम बनाने में टाइम लगता है. सो यू हैव टू डिसाइड आर यू रेडी टू इन्वेस्ट दैट टाइम एंड एफर्ट, एंड इट्स नॉट गोना बी ईजी. नो मैटर हाउ ईजी योर गेम साउंड्स लाइक, इट्स नॉट गोना बी ईजी. तो प्री प्रोडक्शन, फिर लाइक वंस यू डिसाइडेड तो तुम प्री प्रोडक्शन पे जाओ एंड तुम देखो कितना टाइम लगेगा, कितने लोग लगेंगे, उसका आर्ट स्टाइल क्या होगा, उसमें क्या क्या टेक्नोलॉजीज लगेगी, उसका स्कोप डिसाइड करो, उसके डिज़ाइन पिलर्स, लाइक वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग डिज़ाइन पिलर्स, लाइक यू काइंड ऑफ फिक्स कि डिज़ाइन किस तरह के चाहते हो तुम गेम में. लाइक यू कैन नॉट एक्सपेक्ट कि तुम एक फर्स्ट पर्सन गेम को एकदम से एक ओपन वर्ल्ड थर्ड पर्सन शूटर बना दो इन बिटवीन ऑफ द प्रोजेक्ट. तुम्हें वो स्कोप फिक्स करना पड़ेगा. वंस दैट इज देयर एंड यू हैव अ टीम दैट यू कैन ट्रस्ट, देन यू स्टार्ट विद लाइक यू स्क्रैप ऑफ एवरीथिंग, जो प्रोटोटाइप था वो सब छोड़ दोगे और तुम शुरू से बनाओगे कीपिंग द स्कोप इन माइंड. तुम माइलस्टोन्स करोगे बहुत सारे एंड हर मेजर माइलस्टोन पे, लाइक हर मेजर माइलस्टोन में यू विल गेट फीडबैक फ्रॉम पीपल, फ्रॉम प्लेयर्स. कुछ बहुत मेजर माइलस्टोन होंगे जिसमें यू विल बी हैव टू टेक फीडबैक फ्रॉम अ लॉट ऑफ प्लेयर्स. लाइक किसी इवेंट पे चले जाओ या फिर किसी अल्फा पे साइन अप कर लो एंड अपना गेम डाल दो एंड जस्ट लुक फॉर फीडबैक. ऐसे धीरे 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 यू काइंड ऑफ मेक अ गेम एंड फिर उसके बाद काफ़ी सारी चीज़ें आती है. इट्स लाइक ऑब्वियसली प्रोडक्शन के फेजेस में भी काफ़ी सारी चीज़ें आती है दैट यू थिंक अबाउट, कि अब इज इट देयर येट, क्या ये अच्छा है या फिर क्या और इम्प्रूव हो सकता है. ये सब कुछ तुम्हारा जो डिसाइड हो रहा है वो तुम्हारे विजन के हिसाब से डिसाइड हो रहा है. एंड आई एक्चुअली फॉरगॉट, प्री प्रोडक्शन वाले टाइम पे तुम एक और चीज़ सोच सकते हो कि तुम इस गेम को मार्केटेबल कैसे बनाओगे, लाइक हाउ यू कैन रिलीज इट एज अ सक्सेसफुल गेम, नॉट जस्ट एज अ गुड गेम. तो तुम्हें वो सब भी सोचना पड़ेगा कि ऐसे कैसे कैसे चीज़ें हैं जो पीपल वॉन्ट. लाइक यू माइट वॉन्ट योर गेम टू बी समथिंग लाइक एक्स, बट द पीपल वॉन्ट द गेम टू बी लाइक एक्स प्लस वाई. तो यू हैव टू थिंक वॉट दैट वाई इज एंड मार्केट रिसर्च करो, एग्जिस्टिंग गेम्स देखो क्या काम कर रहा है क्या काम नहीं कर रहा. तो तुम जितना पहले से करोगे उतना सही होगा. ये मैंने भी नहीं करा था, मतलब मैंने भी काइंड ऑफ गेम के प्रोडक्शन वाले साइकिल पे करा था ये सब छोटी छोटी चीज़ें. एक्चुअली इन द एंड ऑफ द प्रोडक्शन जितना पहले करोगे उतना गेम अच्छा होगा. लाइक तभी लोग बोलते हैं ना कि द स्टार्ट स्मॉल जस्ट बिकॉज यू लर्न अ लॉट ऑफ थिंग्स इन दैट प्रोसेस. आई हैव ऑल्सो लर्न अ लॉट ऑफ थिंग्स इन माई प्रोसेस दैट आई एम गोना मेक श्योर टू इंक्लूड इन माई नेक्स्ट गेम. तो छोटा गेम बनाओ और सीखो, नेक्स्ट गेम और बड़ा बनाओ, इम्प्रूव करो, ऐसे. दैट इज द आइडियल प्रोसेस ऑफ आई थिंक डेवलपमेंट. ओके, इट्स गुड टू हियर दैट. आई थिंक इट ऑल्सो डिपेंड ऑन द एक्सपीरियंस ऑफ द डेवलपर, कितना नॉलेज है उसको पहले से. ओके, फॉर द नॉलेज टू. सो फ्रॉम योर पॉइंट ऑफ व्यू, व्हाट इज द पार्ट ऑफ लाइक एज एन आर्टिस्ट, like how much we should like focus on the art side? I would say a lot, obviously ki bahut acha kada focus rakho, but again it depends on your type of game. But in most of the games, if your game looks good and plays good, then it will sell good. Agar un dono mein se kuch bhi hai to wo kind of compromise ho jata hai. It's not a फिक्स्ड फॉर्मूला कि हाँ अगर आर्ट गुड है तो इट विल लुक गुड और अगर गेम गुड है इट विल डेफिनेटली सेल गुड. बट यू शुड फोकस ऑन आर्ट एंड अगर तुम्हारा स्कोप भी उसके हिसाब से डिसाइड होता है कि व्हाट काइंड ऑफ आर्ट स्टाइल यू चूज. अगर तुम बहुत ही रियलिस्टिक आर्ट स्टाइल चूज करते हो तो बहुत एफर्ट लगेगा. तुम बहुत ही एक एम्बियंट टाइप का आर्ट स्टाइल यूज करते हो उसमें भी बहुत एफर्ट लगेगा. तुम एक यूनिक सा आर्ट स्टाइल, मिनिमलिस्टिक आर्ट स्टाइल यूज करते हो तो उसमें कम एफर्ट लगेगा, बट उसमें तुम्हें बहुत ही क्लियर डिज़ाइन चाहिए एंड कंसिस्टेंट डिज़ाइन चाहिए. तो ये सब भी प्री प्रोडक्शन में आता है, आर्ट स्टाइल एंड ऑल. तो वो भी काफ़ी बड़ा टॉपिक है. द मोर टाइम यू स्पेंड ऑन इट उतना बचता है तुम्हारा टाइम बाद में. ओके, सो व्हाट डू यू थिंक लाइक एज एन इंडी गेम डिजाइनर और एज अ डिजाइनर,
we should have a publisher or not? या यू शुड लाइक इफ यू कैन यू शुड बट ऑब्वियसली एक और चीज़ होती है पब्लिशर में कि वाई यू नीड अ पब्लिशर एंड वट काइंड ऑफ पब्लिशर डू यू नीड, तुम्हें क्या क्या चीज़ें चाहिए उस पब्लिशर से. बहुत सारे क्वेश्चन है लाइक पब्लिशर के बारे में, बहुत इट्स अ बिग टॉपिक. बट इट्स जस्ट दैट कि पब्लिशर इज नॉट जस्ट एज अ थिंग कि तुम बस एक गेम बनाओ और पब्लिशर आ जाएगा. यू हैव टू थिंक अबाउट फ्रॉम देयर परस्पेक्टिव एज वेल कि वो क्या चाहते हैं तुम्हारे गेम से. यू शुड हैव अ गुड प्लान, यू शुड बी कन्विंसिंग इनफ सो दैट पीपल कैन invest their time and effort onto your project. तो publisher लेना चाहिए definitely, अगर तुम्हें लगता है कि तुम्हें help तुम अकेले नहीं कर सकते हो. but अगर तुम अकेले कर सकते हो तो definitely start small, because अकेले करना बहुत मुश्किल है. like even though I have a publisher, but इस game के publisher तुम्हारी सब कुछ नहीं कराता. publisher तुम्हारी marketing देख सकता है, तुम्हारी funding देख सकता है, तुम्हारे छोटे मोटे resources देख सकता है. बट पब्लिशर डेवलपमेंट में तुम्हें गाइड कर सकता है, बट पब्लिशर ऐसे काइंड ऑफ स्पून फीडिंग नहीं करते वो, और तुम्हें छोटे छोटे डिटेल्स में नहीं देखते. दैट इज ऑल अप टू यू. सो यू इट ऑल डिपेंड ऑन योर प्रेफरेंस. ओके, एंड ऑल्सो एनीथिंग अबाउट द राइजिंग, द यू नो द होल थिंग दैट वी आर ऑल्सो डूइंग, दैट वाला गेमिंग इज ऑल्सो डूइंग. So, will you like to say something about us too? About what? The work we are actually doing, the making of podcast and... Oh, podcast and all. Yeah, I think it's a very good thing, an educational thing for people. Like, it's because of people like you, more and more Indian developers are coming and they are interested in making games. Because unko dikh raha hai ki yaar, log hai jo game banate hai. We should be one of them. So that's a good thing that you are trying to do, and obviously getting people like me or others to kind of motivate, encourage them, that's also nice. Obviously thoda I think podcast mein I haven't actually spent a lot of time on seeing Indian podcasts and all. I'm not really a podcast guy. But India mein, Indian development industry mein, vision or guidance ki kami hai. Even I had that, many people had that. सो एक थोड़ा सा इंडियन स्पेसिफिक बिजनेस साइड ऑफ गेम्स मॉडल भी होना चाहिए कि हाउ एन इंडियन इंडी डेवलपर कैन बी सक्सेसफुल इन द इंटरनेशनल मार्केट एंड फ्रॉम एन इंडियन पॉइंट ऑफ व्यू. सो समवन लाइक, जैसे अगर मैंने थोड़ा सा बताया अभी, और अविचल हेल्प मी अ लॉट इन माय गाइडेंस, ऐसे छोटे छोटे बहुत सारी छोटी छोटी डिटेल्स होती है, तो उन छोटी छोटी डिटेल्स के बारे में टॉपिक बने तो आई थिंक दैट विल बी बेटर फॉर पीपल. लाइक जैसे आज का टॉपिक है, इट्स अ वेरी ब्रॉड टॉपिक, राइट? सो दिस ब्रॉड टॉपिक कैन गिव मोटिवेशन टू डेवलपर्स. इट वोंट गिव क्या बोल, इट वोंट गिव इंफॉर्मेशन, और इट वोंट गिव द राइट थिंग फॉर अ डेवलपर टू गेट स्टार्टेड ऑन. वो उसको एक जनरल आइडिया दे देगा, मोटिवेट कर देगा, एनकरेज कर देगा. बट सपोज द डेवलपर इज स्टक इन अ पॉइंट और ही डज नॉट इवन नो अबाउट दैट पॉइंट, तो उस छोटे टॉपिक के ऊपर ज़्यादा एनहांस्ड podcast ho, I think that will be better. Okay. Much better. Sure, we will try to do that too. Like small aspects of game design or development. Development pe shayad se nahi hoga, because development pe podcast karna thoda mushkil hai. Yep. It will be too long, like bahut zyada lambi ho jayegi. Like I don't think it makes sense. It's a very visual or a coding thing, so yep. Makes sense, it won't make sense. Design ke kisi aspect ke bare mein, like you could do a podcast on story writing, narrative writing, or play testing, or prototyping. So, बहुत specific चीज़ है, so that people can listen to it and apply it at that moment in their game. आज के video में बहुत कम लोग कुछ apply कर पाएंगे. It will just like a motivation for everyone, guidance type of thing. So you could try that, yeah. Sure. We also have like two more questions. Okay. So. Is there any difficulties that you are facing like while developing the whole game for mobile version? There are a lot of difficulties. Obviously mere case mein problem, a good thing ye hai ki main hamesha mobile pe port karte rehta tha. Like even when I was building for PC, I was simultaneously building for mobile. So wo jo difficulties hai wo thodi thodi dheere dheere taper down ho gayi. मेन डिफिकल्टी ये है कि कुछ कुछ फीचर्स, विजुअल फीचर्स स्पेशली, मोबाइल पे इतने अच्छे दिखते नहीं है जितना अच्छा पीसी पे दिखते हैं. सो एंड अगर तुम्हें अच्छा दिखाना है तो वो बहुत सारी चीज़ें हैं जो पीसी पे तुम यूज़ करते हो जो तुम मोबाइल पे यूज़ कर नहीं सकते. सो इन माय ओपिनियन
it's very easy to make things look good on PC, but on mobile, to make things look good, you have to have very good knowledge of everything, of the pipelines, of the visual aspects of the game development, of lighting, shaders. तो ये सारी प्रॉब्लम्स आती है मोबाइल पे बहुत ज़्यादा. तो तुम्हें अगर अंडरस्टैंडिंग नहीं होगी तो मुश्किल हो जाएगा. दूसरा, मोबाइल का यूएक्स काफ़ी सोच समझ के बनाना पड़ता है. इट्स अ वेरी डेलिकेट थिंग एंड स्पेशली एप्पल का यूएक्स काफ़ी रिफाइंड होता है. तो यू हैव टू थिंक अबाउट एवरीथिंग, यू हैव टू थिंक अबाउट एवरीथिंग अ यूज़र कैन डू एंड ऑप्टिमाइज दैट एक्सपीरियंस. तो वो एक ये दोनों चीज़ें मुझे अब तक, तो मुझे ये डिफ़िकल्टी मिली है. ओके, एंड हाउ द community of India helped you a lot? Like, will you like to give us any kind of analytics that how many sales and how much people like supported your game? Okay. Haan, so the Indian community actually helped a lot in terms of especially YouTube streaming, and the one of the good thing that happened was like immediately after the game launch, there was this event on Steam India, the great the Indian Harvest Festival, something like that, and that actually got all the games that were there, all the Indian games. So it had Indian games in there. So usko wo Steam ke front page pe aa gaya tha. To wo sare India, to usse kafi recognition mili games ko, aur Indian community ne bahut support kara, share kara, videos banaye. In terms of sales, actually India se itni help nahi aati hai, just because I think people don't like to buy a lot of games on Steam especially. But India se विजिबिलिटी बहुत अच्छी होती है एंड विशलिस्ट, आई एम डेफिनेट दैट विशलिस्ट मुझे इंडिया से काफ़ी सारे आया है आफ्टर द लॉन्च. सो आई एम होपिंग ऑब्वियसली जब सेल होगी, जब कुछ इवेंट्स आएंगे या कोई अपडेट आएगा, तब आई एम प्रीटी श्योर दैट पीपल फ्रॉम इंडिया विल बी बाइंग इट. सो आई थिंक दैट वे इंडिया इज रियली सपोर्टिव, द स्ट्रीमर्स एंड द डेवलपर्स, दे हेल्प अलॉट ईच अदर. Okay, so I also have like one of the most common questions. So what is the best way to like release a game in India? Like free to play is better or you should go for a paid game? For in India as in like what do you want to ask? Like the Indian target, if I target the audience of India. Definitely free to play. There's no doubt about it. India, in our culture, we are like from our childhood, we aren't used to spending a lot of money on games, on things like games. है ना, इवन दो कई गेम्स जैसे माई शैडो गेम इज जस्ट 300 rupees, 320 rupees आई थिंक इन इंडिया. सो इट्स नॉट मच, ऑब्वियसली पीपल स्पेंड ऑल दैट, बट वी आर नॉट यूज टू इट. तो बट पी सी पे तो आई थिंक डज नॉट मेक सेंस फॉर फ्री टू गेम्स. पी सी पे तो प्रीमियम ही होगा, बट इफ यू आर मेकिंग मोबाइल गेम्स, इट्स डेफिनेट अ बेटर आइडिया टू मेक फ्री टू प्ले गेम्स. एंड मे बी इफ यू वॉन्ट टू अर्न मनी, आई थिंक एड से बेटर इन ऐप परचेजेस है. But I might be wrong because I'm not really experienced with this. Ads bhi bahut kaam karte hain India mein especially. Yeah. So people will like to go for ads instead of paying. Matlab exactly the same culture that we are not used to paying for games. So do you think it will like change? Like people in India will change a little bit. Like they will start purchasing games. I think ab thoda change aa raha hai. Lockdown se bhi ho hi raha hai obviously. That consoles बहुत से चल रहे हैं इंडिया में आजकल. People are spending money on buying new consoles. तो वो trend आ रहा है, slowly slowly change होगा. I can't say कितना जल्दी change होगा, I'm not really sure कि इतने जल्दी लोगों का perception change हो जाएगा. But I think there is a good positive trend that people are trying to spend money on games. Okay, so that's great. Okay, so all the questions I have been asked. So anything you want to share from your side? Yeah, just like keep like stay updated with the game. Within my shadow, I have a couple of very good updates on the game. So if you haven't purchased it, you can purchase it when I do an update. Or obviously, both of those updates will be free. So tum abhi kharido ya baad mein kharido, it does not matter. It will be free content updates to the game, and or if it's mobile, if mobile is your thing, you can just wait for a couple more months, maybe more than that actually, 3 months maybe. Mobile pe bhi game aayega, and then it'll also come on Switch and maybe consoles. So if any of this is your thing, you can wait for it. Otherwise PC is definitely there. Okay. Just so show some support to everyone, not just me. Jo bhi Indian games hai, thoda dekho, thoda feedback do, and yeah, just like support not just us but all the game developers in India and
let's try to spend money on games. Even I was not used to when I was a child, but now since I've been a developer, I spend money, real money on games. I wish more and more people would do that. Okay, that's great. Yeah, one more thing. We also purchased your game. I also played it. We purchased on the first day. Awesome, awesome. Thank you so much, man. Yeah, exactly. Like Indian community, I know in the starting first week, I got a lot of nice support from the Indian community on Insta, on social media, on YouTube. That was very nice for the game's visibility. And I'm really hoping wo jo wish list hai wo bhi convert hogi with time. Okay. So one last thing from our team, from the side, is anything that you would like to like us to share as a like a quote from your site. About what? Like what about Indian gaming industry or gaming or anything that you would like to say? Okay, let me think. About Indian gaming industry or gaming. So quote as in addressing the audience. Yeah, right? Addressing the audience or anything that you want to like just let people know. So we will post it as an Instagram post and also story. I think I can do two things actually. Yeah. In terms of my own thing, Playbay, obviously, the thing is that In My Shadow will be coming to mobile soon. There is no date. And with two major updates. That's one of the quote, obviously, that I've said multiple times. And the other thing is that, gaming industry is growing. And I hope that more and more people spend more time on gaming and focus on like helping and supporting the developers. And also the developers themselves get more guidance from everyone. So that everyone grows together, the gamer and the developer, both. Okay, that's great. So yeah. I guess like that's the end of the podcast. So thank you so much, sir, for joining. Sure, man. Thank you. Bye bye. ओके गाइस, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग एंड आई होप ये वीडियो आपको, ये पॉडकास्ट आपको ज़रूर पसंद आएगी और आपको हमारा एफर्ट भी अच्छा लगा होगा ऑफ मेकिंग द पॉडकास्ट अबाउट गेम्स एंड गेम डिज़ाइनिंग. अगर आप और भी ऐसी पॉडकास्ट देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा. एंड अगर आपको ये पसंद आई तो प्लीज़ लाइक दिस वीडियो ताकि हमें और भी ऐसी चीज़ें बनाने के लिए काफ़ी मोटिवेशन मिलेगा अगर आप हमें इस वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे तो. एंड आई होप ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगा. अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में हम लोगों से पूछ सकते हैं. हम वो चीज़ अगली पॉडकास्ट में ऐड कर देंगे एज अ क्वेश्चन फॉर आवर नेक्स्ट गेस्ट. सो थैंक यू सो मच गाइज फॉर वॉचिंग. डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब वाइल एट गेमिंग एंड सी यू इन द नेक्स्ट पॉडकास्ट. बाय बाय.